गाइस मैंने वीडियो तो गाइस मैंने अमेज़ोन से लिया था ऑर्डर, वो आज आ चुका है। तो गाइस वो इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई क्योंकि आपको पता चले वो ऑर्डर गंदा होता है कि अच्छा होता है। तो गाइस मैं अभी आपको दिखाता हूँ। गाइस वो ऑर्डर ये रहा, तो इसको अभी अनबॉक्सिंग। तो गाइस ये कुछ इस तरह आया। तो गाइस आप अलग आ सकते हैं, मेरा अलग है। तो गाइस ये आप देख सकते हैं, ये कुछ इस तरह से आएगा। और गाइस इसकी एक खासियत बता दूं, इसमें लाइट भी जलती है। इसे सबसे ऊपर वाला है ना, इसको अगर दबाएंगे तो लाइट चलेगी। अगर हम नीचे वाले को दबाएंगे तभी लाइट चलेगी। गाइस मैंने ये वीडियो इसलिए बनाई, कभी कभार हम ऑर्डर कर लेते हैं तो गंदा क्या बुरा है हमको थोड़ा ना पता होता है, तो मैंने इसलिए वो वीडियो बनाई। आई होप यू गाइस आपको वीडियो अच्छी लगेगी। लाइक करना, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को दबाना भूलना नहीं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।